नमस्कार दोस्तों वीडियो में आप देख रहे हैं LG की फ्रंट लोड मशीन है 7 kg की। दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा है, मशीन स्पिन टाइम में काफ़ी वाइब्रेशन ड्रम के अंदर से, और अब आप देख सकते हैं आवाज़ की बात करें तो काफ़ी शोर से आवाज़ आ रही है ड्रम के अंदर से। अगर आप लोग के भी मशीन में इस टाइप का प्रॉब्लम आता है तो आप मार्केट से वाटर लेवल लेके मशीन के ऊपर रख के चेक कर सकते हैं। अगर वाटर लेवल की बात करूं तो जो वाटर लेवल है आप देख सकते हैं, यानी मशीन हमारा अनबैलेंस नहीं है, प्रॉपर लेवल में है। तो अगर मशीन हमारी लेवल में है और स्पिन टाइम साउंड कर रहा है तो दोस्तों इसका मतलब कोई ना कोई हमारे वॉशिंग मशीन के अंदर फॉल्ट है, जिसके कारण मशीन में आवाज़ आ रही है। दोस्तों अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप उसको अनदेखा ना करें और जल्द से जल्द जिस ब्रांड की मशीन है उसके टोल फ्री नंबर पे कॉल लिखाएं और इंजीनियर का हेल्प लें। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में, हमने पूरे फ्रंट को बाहर निकाल रखा है, ओनली ड्रम इसके अंदर है और हमने कपड़े डाल के वेट कर रखा है और इसको चेक कर रहे हैं। दोस्तों वीडियो में आप देख सकते हैं कि जो आवाज़ आ रही थी मशीन के अंदर, वो आवाज़ आना बंद हो गया है। और इसे हमने मशीन के अंदर जो हमने पार्ट चेंज किया है दोस्तों, आप लोग को बताना चाहता हूँ, इसके अंदर सॉकर और डंपर चेंज करने से प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो चुका है। दोस्तों जैसा कि हमने वॉशिंग मशीन के सॉकर को चेंज कर दिया और हमने पूर्ण रूप से मशीन को असेंबल कर दिया, अब आप देख सकते हैं। आवाज़ की बात करें तो आवाज़ बहुत ही ख़त्म ही हो गया एक तरह की। तो इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों जिस भी कंपनी का आपका प्रोडक्ट है या कोई आपका टेक्नीशियन है उस कंपनी में, या फिर उस कंपनी के टोल फ्री नंबर पे कॉल लिखा के आप इंजीनियर विजिट ज़रूर कराएं। धन्यवाद दोस्तों।